SRA वर्ल्ड स्कूल दतिया। सो डियर स्टूडेंट्स, टुडे आज हम क्या देखेंगे? आज हम देखेंगे कि कुछ एनिमल्स जो होते हैं ना उनके घर क्या होते हैं। जैसे हम जहाँ रहते हैं बेटा, तो हम कहाँ रहते हैं? हाउस। हम जहाँ रहते हैं उस जगह को क्या कहते हैं? हमारा घर, या उसको कहते हैं हाउस। तो बाकी एनिमल्स के भी हाउसेस होते हैं, बाकी एनिमल्स भी अपने घर बना के रहते हैं। तो उन हाउसेस के नाम क्या होते हैं, उनको मैच करेंगे, वो हम देखेंगे। एक बार हम थोड़ा सा ओरल देखते हैं कि जैसे काऊ रहती है, कई लोग काऊ को रखते हैं ना, तो काऊ जहाँ रहती है उसको क्या कहते हैं? शेड। ओके। और हॉर्सेस, जो लोग हॉर्सेस पालते हैं ना, पेट है ना हॉर्स, तो हॉर्सेस पालते हैं, उसके घर को कहते हैं स्टेबल। क्या बोलेंगे? स्टेबल। और जैसे डॉगी होते हैं, डॉगीज़, कई लोग डॉगीज़ भी पालते हैं, तो डॉगीज़ में अपने घर में एक छोटा सा पोर्शन, डॉग का छोटा सा घर बना देते हैं ना, उसको कहते हैं डेन। ओके। इसी तरीके से कैट को कैटरी बोलेंगे, इस तरीके से। तो यहाँ फर्स्ट जो दिया हुआ है वो है बर्ड। एक बर्ड क्या बनाती है? सबको पता है, एन फॉर नेस्ट, हम लोग शुरुआत से पढ़ते हुए हैं ना। तो बर्ड क्या बनाती है? नेस्ट। तो हम यहाँ पे नेस्ट पहले देखेंगे कौन सा है, और उसके बाद ही उसको कनेक्ट कर देंगे। तो बर्ड विल कनेक्ट विद नेस्ट। हियर दिस इज नेस्ट। ओके, दिस इज नेस्ट। सो वी विल okay, so this is nest. Next is हनी बी। हनी बी किस पे रहती है? हाइव। हनी बी के घर को क्या कहते हैं? बी हाइव कहते हैं। और दिस इज, पेड़ों पे हाइव बना लेते हैं ना, सो बी हाइव। ओके। ना नेक्स्ट इज पपी। पपीज तो सबको पसंद है, डॉग्स बहुत पसंद है ना सभी को। डॉग्स किस में रहते हैं? मैंने कहा था ना, एक छोटा सा घर बना देते हैं जिसको डेन बोलते हैं। सो वी विल ऐड लाइक दिस। ओके, डेन। द नेक्स्ट इज फ्रॉग। फ्रॉग कहाँ रहता है? वाटर एनिमल है ना। यस, वो लैंड में भी, यस लैंड में भी रहता है और वाटर में भी रहता है। तो वाटर, दिस इज वाटर ना। अब वाटर बॉडी कुछ भी हो सकती है, छोटा सा तालाब भी हो सकता है, या और भी लेक्स वगैरह, वहाँ पे भी, जहाँ पे भी पानी भरा होगा वहाँ पे फ्रॉग्स रहना शुरू कर देंगे, तो वाटर एनिमल है ना। तो पॉन्ड इज द हाउस ऑफ फ्रॉग। पॉन्ड क्या है? जहाँ पे फ्रॉग रहता है। फ्रॉग का जो हाउस है वो घर कहाँ है उसका? पॉन्ड में है। ओके। द लास्ट वन इज कैट। सो कैट, जब हम कैट पालते हैं ना अपने घर में, तो उसके लिए भी एक छोटा सा पोर्शन बना देते हैं, बढ़िया, उसमें छोटा सा सॉफ्ट सा कुछ क्वेश्चन वगैरह रखते हैं, और तो उसको बोलते हैं कैटरी। क्या बोलते हैं? कैटरी। ओके, सो वी विल कनेक्ट कैटरी विद द कैट। अगेन वी विल रिवाइज वंस मोर। चिड़िया जो है वो किस में रहती है? नेस्ट में। जो हनी बी का घर होता है ना, उसको क्या कहते हैं बेटा? हनी बी, बी हाइव। डॉग का जो होता है घर, उसको कहते हैं डेन। एंड फ्रॉग कहाँ रहता है? वाटर में रहता है, तो पॉन्ड। एंड कैट कहाँ रहती है? कैटरी में। ओके, ओके, थैंक यू।